हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल चौधरी वर्कशॉप पॉइंट के ऊपर। दोस्तों, जैसा कि एक हमारे ऑडियंस का सवाल था कि जिप्सी में फ्रंट दोनों व्हील से आवाज़ आ रही थी, तो उसी आवाज़ को रेक्टिफाइड करने के लिए आज हमने ये वीडियो बनाया हुआ है। आप उनका कमेंट हमारे स्क्रीनशॉट के ऊपर देख सकते हैं, उन्हीं के लिए स्पेशल हमने ये वीडियो बनाया है। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे इस वीडियो में कि अगर जिप्सी के व्हील से आवाज़ आ रही है तो वो आवाज़ कहाँ से आ रही है और आप कैसे उसको फाइंड आउट कर सकते हैं। साथ ही साथ पूरी तरह से आवाज़ को फाइंड आउट करने के लिए कि आप पहले कंफर्म हो लें कि आवाज़ क्या आपकी व्हील से है या फिर शाफ्ट की तरफ से है। तो दोस्तों, बात करेंगे हम सीधे गाड़ी के ऊपर। तो दोस्तों, आपको सीधे हम लेकर चलते हैं अपनी गाड़ी के ऊपर। तो फाइनली दोस्तों, आपको हम अपनी जिप्सी पर लेके आ गए हैं और ये रहा आपका जिप्सी का व्हील। लेकिन इसको सही करने से पहले आपको अपने सेफ्टी प्रिकॉशन पे ध्यान देना है। तो आपको गाड़ी के पीछे ईंट या गुटके का प्रयोग कर देना है, जैसे कि हमने यहाँ पे लगाया हुआ है, ये आप देख सकते हैं। तो आवाज़ हमारा फ्रंट व्हील से आ रहा था, तो फ्रंट व्हील को हम पहले जैकअप करेंगे, जैसा कि हमने यहाँ पे जैक किया हुआ है, ये आप उसमें देख सकते हैं। अभी हम इसके व्हील को रिमूव करेंगे। दोस्तों, आप देख सकते हैं हम जिप्सी के व्हील को रिमूव कर रहे हैं और आपको बताएंगे कि वो आवाज़ आप कैसे पता कर सकते हैं कि आवाज़ कहाँ से आ रही है। तो फटाफट से हम इसके व्हील को रिमूव कर लेते हैं। तो फाइनली दोस्तों, हमने इसके व्हील को रिमूव कर लिया। तो आप दोस्तों देख सकते हैं कि हमने इसके व्हील को रिमूव कर लिया है और इसको हम मूव करके देखते हैं, थोड़ा इधर उधर घुमा के देखें कि आवाज़ कहाँ से आ रही है। इसको हमें क्लियर कट फाइंड आउट कर लेना है। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये हमारा व्हील डिस्क है। व्हील डिस्क की लाइनर को भी हम देख सकते हैं कि अगर इसके ऊपर कोई स्क्रैच है तो समझना है कि मतलब कैलिपर पैड जो लगे हुए हैं, इनके डिस्क पैड भी बोलते हैं उनको, कहीं उनकी मतलब स्क्रैच तो नहीं आ रही है। अगर वो प्रॉपर आपकी घिस चुके हैं तो उनको चेंज कर दीजिएगा, और या फिर आप उनको घिस करके एमरी पेपर वगैरह में घिस के दोबारा आप इनको लगा सकते हैं। तो दोस्तों, ये कैलिपर पैड आप देख पा रहे हैं, जो कि डिस्क पैड भी उनको बोलते हैं। अभी इसको हम रिमूव करके आपको दिखाएंगे कि इसके अंदर होता क्या क्या है और कहाँ से आवाज़ आ सकती है, कहाँ से आवाज़ आने के चांसेस होते हैं। तो इसको भी आपको दिखा देते हैं। तो ये चीज़ आपको अपने जिप्सी में चेक कर लेना है। तो दोस्तों, 12 नंबर के स्पैनर से हम इसको माउंटिंग हम खोल लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं पूरा कोशिश करूँगा आपको दिखाने की। ये देखिए, मैंने इसको कवर के ऊपर रिमूव कर दिया है और ये पैड हम रिमूव करते हैं। ये पैड आपको हम दिखाने की कोशिश करेंगे। ये पैड के लाइनर इनको चेक कर लेना है कि अगर पूरी तरह घिस चुके हैं तो उनको पैड को कृपया करके आप चेंज कर दीजिएगा। तो ये इनके पैड हैं और ये इनकी पत्ती है, जो मतलब पत्ती भी रगड़ खाने से आवाज़ आ सकती है। ये पत्ती कभी कभी ऐसे बैंड रहती है, तो ये भी डिस्क के ऊपर यहाँ पर रगड़ खाती है। इनके भी रगड़ खाने से आवाज़ जो है आती है। तो यहाँ पे हम फॉल्ट को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। तो हम दोस्तों, ये हैमरी पेपर से इसकी जो डिस्क है, आप चाहे तो इसको रिमूव भी कर सकते हैं। पीछे इसमें 17 के 2 बोल्ट लगे हुए हैं। पीछे 17 के बोल्ट को आप रिमूव करके इनकी डिस्क को आप रिमूव कर सकते हैं। रिमूव करने के बाद में आप इसको बढ़िया से कैरोसिन की मदद से आप इसका धुलाई कर सकते हैं। धुलाई करने के बाद में इसको आप एमरी पेपर से थोड़ा घिस दीजिएगा। ये जैसा कि आप इसमें वीडियो देख पा रहे हैं, इसको अच्छी तरीके से आपने घिस देना है। इसके बाद डस्टिंग क्लोथ, इनका डस्टिंग कर देना है। कपड़े से अच्छी तरह इसको साफ़ कर देना है। साफ़ करने के बाद में आप पैड को भी इसी तरह साफ़ करना है। तो नहीं है, इस पत्ती को आपको देखना है कहीं वो बैंड तो नहीं है या कोई इसमें मतलब रगड़ खा रही है उसके डिस्क के साथ में। अगर ऐसा कुछ है तो इसको आपने सही कर दे। तो जैसा कि इस जिप्सी के अंदर फॉल्ट आ रहा था, इसमें आवाज़ आ रही थी काफ़ी, इस पत्ती की बैंड की वजह से आ रही थी। तो इस पत्ती को हम थोड़ा सा सीधा कर देते हैं, जैसा कि आप इस वीडियो में देख पा रहे हैं। और ये हमने फाइनली इसको सीधा कर दिया है। अब करने के बाद में वापस से हम इसको रिफिटिंग कर देंगे।
दोस्तों वीडियो को ज़रा भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि अभी मोस्ट इंपॉर्टेंट बात आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि एक जगह और भी आप चेक कर सकते हैं कि आवाज़ कहां से हम इसको रिमूव कर सकते हैं। तो वो चीज़ मैं आपको इसको फिटिंग करने के बाद में आपको बताऊंगा कि वहां से भी आपकी 100% आवाज़ जो है बिल्कुल रिमूव हो जाएगी। तो दोस्तों देख सकते हैं फाइनली हमने इसके पैड को जोड़ दिया है और इसका आवाज़ वगैरह कुछ ऐसा आ नहीं रहा है, जैसे कि आप इसमें सुन भी पा रहे होंगे। आवाज़ में पहले आ रही थी बट अभी इसमें कोई आवाज़ नहीं है। तो इसको हम व्हील को दोबारा से जोड़ देते हैं, फिर आगे आपको हम बताते हैं कि वो कौन सी जगह है जहाँ पे आवाज़ आने के चांसेस रहते हैं और वहाँ से भी तकरीबन आवाज़ आती है, तो वहाँ से भी आप आवाज़ को रिमूव कर सकते हैं। तो दोस्तों ये देख सकते हैं कि आप यहाँ पे आपको सॉफ्ट दिखाई पड़ रही है। इस सॉफ्ट को भी आपको चेक कर लेना है, इसकी प्ले को आपने चेक करना है। इसमें अगर प्ले तो नहीं है और कभी कभी यहीं से भी आवाज़ आती है, तो अगर यहाँ से आवाज़ आ रही तो आप इसके स्पाइडर बेयरिंग को आप चेंज कर दीजिएगा। इसमें जो बेयरिंग होती है स्पाइडर बेयरिंग, जो कि मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये अंदर की इसमें बेयरिंग है, इसको भी आप देख सकते हैं। और अगर इसमें प्ले है तो आप इसको चेंज कर सकते हैं। चेंज करने के बाद आवाज़ की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो सॉफ्ट की आगे की तरफ आपने देखना है, प्लस पीछे की तरफ भी आप देख सकते हैं कि सेम चीज़ लगा हुआ है। इसके भी प्ले को आपने चेक कर लेना है। अप एंड डाउन और लेफ्ट राइट करके आप देखेंगे, अगर प्ले इसमें होगा तो आपको ये दिखाई पड़ जाएगा। तो यहाँ से भी इसको आप चेंज करके इसकी आवाज़ को आप रिमूव कर सकते हैं। ऑन कर दी। तो फाइनली दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि अपनी गाड़ी की आवाज़ को आप कहाँ से रिमूव कर सकते हैं। ये चीज़ें आप करके देख लीजिएगा, इसमें 100% आपका आवाज़ रिमूव हो जाएगा। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल में आए तो चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, वो बेल वाला आइकन दबाना ना भूलिएगा। मिलते हैं आपको अपने अगली वीडियो के ऊपर, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।